तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये फ्लेयरिंग नट इसमें लगाएंगे। इसमें क्या है, थोड़ा सा जा नहीं रहा अंदर को, ठीक है। तो अगर ये कभी कभी नहीं जाता है ना, साइज़ का डिफरेंस रहता है थोड़ा सा, तो ये जो फ्लेयरिंग ब्लॉक है इसको यहाँ पे लगा के थोड़ा इसको ऐसे दबा देंगे। इसको यहाँ से ऐसे लगा के इसको दबा देंगे, तो फिर दबाने के बाद फिर एक फ्लेयरिंग नट आपका बराबर जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से नीचे नहीं जा रहा है, ये फ्लेयरिंग ब्लॉक से इससे इसको रख के दबा देंगे, इसको थोड़ा सा गोल हो जाएगा। क्योंकि कभी कभी क्या होता है, पाइप लपेटने टाइम पे, खोलने टाइम पे ना, ये थोड़ा साइड कर मुड़ जाता है साइड से, इसलिए ऐसा होता है, ठीक है। उस कंडीशन में इसको हम लोग से दबा देते हैं तो हो जाता है, ठीक है। और ये इसका है, इसे टाइट करके चेक कर लेने का, ठीक है, बराबर है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।